हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब। मेरा नाम है हानि, आप देख रहे हैं आर्ट स्टूडियो। चैनल पर नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे ड्रॉप का ड्राइंग बनाएंगे हम, जैसे पानी का ड्रॉप होता है ना उसका। और वीडियो एंड तक देखना। थंबनेल पर टच तो करते, लेकिन वीडियो आप एंड तक नहीं देखते, फिर मेरे पास मैसेज आते भाई हमें समझ नहीं है। वीडियो एंड तक देखोगे तब समझ आएगा। और ये भी थोड़ा नॉर्मल स्पीड भी किया वीडियो का मैं, तो वीडियो एंड तक देखना। चैनल पर नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। मुझे फॉलो भी कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर, आप लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो कलर और हो गया, सुखाने के लिए रख देते हैं। तो ये सूख रहा है धूप में, देखिए आप, सूख रहा है। अब देखते हैं सूख गया। हाँ, एकदम सूख गया अच्छे से। अब हम स्टार्ट करते हैं ड्राइंग। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।